साइड घुमा करके, इस साइड ही घुमा ना। दर्द क्या क्या हो रहा है? यहाँ से लेके ये, ठीक है, और उसके बाद ये हाथ और कमर। अच्छा, सर तो रात को सोने में दिक्कत होती है? हाँ, मतलब इस साइड जब सोते हैं ना तो ठीक है, इस साइड अगर सो गए और ज़्यादा देर सामने सो गए तो फिर यहाँ भी पेन होता है। वहाँ ही पेन होता है ना। कितना दिन से दिक्कत है? ये मैं बता था कि ये मेरा 15 अगस्त से, 15 अगस्त से, 14 से, तो 1-1.5 महीने तो मैं झेला कि ये मेरा खत्म हो जाएगा, तो दवा खा रहा दवा। वहाँ बहुत बड़ी हॉस्पिटल है। क्या नाम हो गया आपका? लाल बाबू। कहाँ से आप आए हैं? लद्दाख। वहाँ वो लद्दाख में है ना, सब। लद्दाख में? हाँ। अच्छा, लद्दाख में क्या करते हैं? लद्दाख पे वही बोले ना 100 फैटा की। अच्छा, बढ़िया। 18 साल से मैं हुआ। पेन वहीं पे रुक रहा था क्या लद्दाख में? क्या पेन दर्द? हाँ, वही हुआ था नहीं वही हुआ था। हाथ को उठाने में दिक्कत? इसमें दर्द होता है ना? हाँ। बैठे से आप कैसे समझा रहे हो?